स्वामी जी, संजीवनी का आज का वीडियो दिल्ली से पुष्पा ने भेजा है। सर्दी, जुकाम और छींक से निजात का देसी नुस्खा वो बता रही। देखिए। सर्दियों में सर्दी जुकाम बढ़ जाता है और छींकें आने लगती है, तो उसके लिए हम लेंगे ये 8-10 तुलसी के पत्ते और 2 काली मिर्च, और ये लेंगे थोड़ा सा अदरक और ये नींबू। इन सभी को इसमें कूट लेंगे, इन सभी को। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पर 1 कप पानी को बॉईल करेंगे और ये सामग्री जो है हमारी कूटी हुई इसमें डाल देंगे। स्वामी जी, कुछ और जोड़ना है इसमें? अप्रतिम। पुष्पा जी के लिए अभिनंदन करो भाई जोर से। जिनको भी सर्दी जुकाम का कोल्ड हो तो ये सबके घर में नींबू मिल जाता है, हल्दी, तो इसमें थोड़ा आंवले का रस और मिला ले और 100 ग्राम बादाम, 20 ग्राम काली मिर्च, 50 ग्राम खांड मिला करके 1 चम्मच खा ले। वो भी सर्दी जुकाम कफ कोल्ड से लेकर के आंखों तक को अच्छा कर देता है।